अरे चिंटू, तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो? हटो तुम लोग, यहाँ पर पढ़ने की जगह है क्या? चलो अंकल, हमारे पास यहाँ तो कुछ भी नहीं है ना, हमारे पास टेबल है ना कुछ। अब आप ही बताइए अंकल, मैं यहाँ पर कैसे पढ़ूं? मुझे पढ़ने दो। चिंटू रुको, मैं तुम्हारे लिए अच्छा सा पढ़ने वाला टेबल बना देता हूँ, वो भी चलने वाला। सबसे पहले लकड़ी को काट लेता हूँ, फिर इसे अच्छी तरह से ठोक लेता हूँ। और मुझे पता ही है चिंटू एक गरीब लड़का है, उसके पास कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं क्या करूँ यार, मेरे पास तो इतना सारा ही घर है। लेकिन कोई बात नहीं, मैं चिंटू के लिए चलने वाला टेबल बना देता हूँ, उससे चिंटू देखकर खुशी हो जाएगा। दोस्तों, आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वाह अंकल, ये तो बहुत बढ़िया